दोस्तों ये एक नेशनल कंपनी का एग्जॉस्ट फैन है। आज हम इसको चेक करते हैं और इसको रिपेयर करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। तो चलें यहाँ से शुरू करते हैं और इसको खोलते हैं कि इसमें क्या मसला है और इसको रिपेयर करते हैं ताकि ये वापस रनिंग कंडीशन में आ जाए। तो ये जो 3 स्क्रू लगे हुए हैं उसको पेचकस की मदद से आप खोल ले, और दूसरी ये है यहाँ पे, ये खोल ले, खोल के इसको महफूज कर ले ताकि गुम ना हो। ये ले, तो ये है दोस्तों, अब ये मिल गई है। इसमें असल में मसला है इस आवाज़ का, तो ये देखते हैं कहाँ से है मसला और इसको रिपेयर करते हैं। ये तार निकाल दे, अब यहाँ से ये स्क्रू लगे हुए हैं, यहाँ से इसको खोलते हैं, में इसको खोलते हैं। ये खोलने के बाद अब इस साइड को भी थोड़ा सा हल्का सा इसको ज़रब देंगे ताकि ये खुल, ये अब ये खुल गया है। और इसमें जो मेन मसला है वो इस बेरिंग का है, ये इसमें आवाज़, इसकी वजह से ये शोर कर रहा है। तो अब चले दोस्तों इसको रिपेयर, ये इस तरह से इसको चेंज करते हैं। और इसमें 62 एक वाला बेरिंग लगा है। ये अब इसमें थोड़ा सा तेल डालते हैं, मोबिल, ये इसमें थोड़ा सा और मोबिल डालते हैं ताकि ये बिल्कुल खामोश हो जाए। ये अब इसको थोड़ा सा मोबिल लगा के दोबारा अपनी जगह पे इसको फिक्स कर देते हैं। और ये जो इसका ऊपर वाला हिस्सा है इसको भी थोड़ा सा यहाँ पे मोबिल लगा के अपनी जगह पे फिक्स कर देते हैं।
ये अब दोबारा इसको अपने जो नट है वो लगा लेते हैं। सही बैठ सके जी। ये अब ये अपनी जगह पे बिल्कुल फिक्स हो चुका है। अब आ जाएं दोस्तों यहाँ से, ये यहाँ से वापस थोड़ा सा इसमें ऑयल डालते हैं ताकि ये बिल्कुल खामोश रहे। ये यूं करके ये करना है, घुमाना है थोड़ा सा। और उसके बाद दोस्तों ये यहाँ पे पैकिंग है, ये पैकिंग आ जाएगी ताकि इसमें मिट्टी वगैरह ना जा सके, डस्ट वगैरह। और अब उसके बाद यहाँ से इसको बिल्कुल अपने तरतीब से यहाँ लगा के इसको भी ये दोस्तों इस तरह करके अब इसको स्क्रू ड्राइवर की मदद से टाइट कर लेते हैं। ये चीज ये, और ये जो कैपेसिटर है, ये कैपेसिटर को भी अपनी जगह पे। तो दोस्तों ये कोई मुश्किल काम नहीं है। यहाँ से इसको थोड़ा सा साफ कर लेते हैं, सफाई काम में होनी चाहिए। ये यहाँ से इसको यहाँ से वापस ये घुमा ले। ये सीधी अपनी जगह पे है। तो दोस्तों ये अब रिपेयर हो चुकी है। तो दोस्तों ये अब मुकम्मल हो गई, बिल्कुल तैयार हो गई है। अब इसको अपनी जगह पे फिक्स कर देते हैं। वो वीडियो देखने के लिए शुक्रिया दोस्तों। मिलेंगे दूसरी वीडियो में इंशाल्लाह। चले खुदा हाफ़िज़।